दूदू दुम्बा। दूदू एक सफेद रंग का छोटा सा दुम्बा था। वो अलिफ नगर की बस्ती में दूसरे जानवरों के साथ रहता था। उसका घर दरिया के पार धान के खेतों के पास था। दूदू अलिफ नगर में हर दिल अजीज था। ना वो किसी को धोखा देता, ना दू बदू लड़ता, बस हंसता मुस्कुराता और हर दम मस्त सा नाचता रहता। वो दाना दुनका दाल और दलिया सब मजे से खाता। दूध तो उसकी पसंदीदा शय थी। दूदू में बस एक बुरी आदत ये थी कि वो दांत साफ नहीं करता था। लल्लू लूमड़ और डॉक्टर बिल्लू बलूंगड़ा दोनों अक्सर उसको समझाते तो वो कहता, देखो मेरे दांत कितने दूधिया है और मुझे कोई जरूरत नहीं इन्हें साफ करने की। अभी सफेद और चमकदार है, मगर साफ नहीं रखोगे तो हमेशा ऐसे नहीं रहेंगे। लल्लू लूमड़ा उसे खौफ ज़दा करने की कोशिश करता, मगर दूदू उसकी बातें नजरअंदाज कर देता। एक दिन दूदू सुबह जागा तो उसके एक दांत में दर्द हो रहा था। उसे ख्याल आया कि दांत में कहीं कोई दाना ना फंस गया हो। वो फौरन डॉक्टर बिल्लू बलूंगड़े के पास दांत दिखाने गया। देखा, लग गया ना कीड़ा, और रखो गंदा दांतों को। डॉक्टर बिल्लू बलूंगड़ा उसके दांत देखते ही चिल्लाया। कीड़े का नाम सुनते ही दूदू ने एक जोरदार चीख मारी, क्या मेरे दांत के अंदर अब ये कीड़ा रहेगा? खौफ से दूदू के दांत बचने लगे। डॉक्टर बिल्लू बलूंगड़े ने संजीदगी से कहा, जाहिर है कीड़ा तो अब दांत में ही रहेगा। दूदू को सांस देना भी दोभर लग रहा था। तो क्या मैं मर जाऊंगा? गंदे और कीड़े वाले दांत पहले बीमार करते हैं, फिर कमजोर। तुम कमजोर हो जाओगे तो नाच भी नहीं सकोगे, डॉक्टर बिल्लू बलूंगड़े ने उसे समझाया। अगर मैं नाच नहीं सकूंगा तो जिंदा कैसे रहूंगा? दूदू की आंखों में मोटे मोटे आंसू आ गए। तुम अपने दांत हमेशा साफ रखने का वादा करो तो शायद इस बार मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकूं। उसकी हालत देखकर डॉक्टर बिल्लू बलूंगड़े को तरस आ गया। ये सुनकर दूदू की जान में जान आई। उसने झट से वादा किया कि अब वो रोजाना एक बार नहीं बल्कि दो बार दांत साफ करेगा। डॉक्टर बिल्लू बलूंगड़े ने दूदू के दांत में दवाई लगाई और उसे घर भेज दिया। दूदू घर तो आ गया, मगर ये सोचकर बड़ा उदास था कि एक तो दांत का दर्द, उस पर दांत में लगा कीड़ा। वो सारी रात दुआ करता रहा कि दर्द और कीड़ा दोनों खत्म हो जाए। अगले दिन दूदू जागा तो उसका दर्द गायब था। वो दौड़ा दौड़ा डॉक्टर बिल्लू बलूंगड़े के पास गया। मुबारक हो दूदू, तुम्हारा कीड़ा भी दर्द के साथ खत्म हो गया। डॉक्टर बिल्लू बलूंगड़े ने दांत देखकर उसे खुशखबरी सुनाई। दूदू ने आओ देखा ना ताओ वही नाचना शुरू कर दिया। वो डॉक्टर बिल्लू बलूंगड़े के क्लिनिक से निकला तो समझ चुका था कि उसे रोजाना सुबह और रात को सोने से पहले दांत जरूर साफ करने हैं। अब दूदू दांत साफ करने के लिए हमेशा एक ब्रश अपने पास रखता है, इसीलिए तो वो साफ सफेद और चमकदार दांतों वाला दूदू कहलाता है। दांत का दूदू दुम्बा दुम हिलाता जाए, दो बार इसको दाएं झटके दो बार इसको बाएं, दो टांगों से आगे कूदे दो टांगों से पीछे, दो आंखें हैं मोटी मोटी कान है इसके लंबे, दूध के जैसा रंग है इसका टांगे जैसे खंबे, दिल करे तो दो नाचे दिल करे तो गाए, देखने वाले इसको देखें देखते ही रह जाएं।